ਨਿਹਾਲ ਪਰਮ ਸਨਮਾਨ ਯੋਗ ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਆਪ ਸਰਬੱਤ ਸੰਗਤਾਂ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੀ ਵਸਾਈ ਹੋਈ ਮਹਾਨ ਨਗਰੀ ਪਵਿੱਤਰ ਤੋਂ ਪਵਿੱਤਰ ਧਰਤੀ ਗੁਰ ਤੀਰਥ ਤੀਰਥਾਂ ਦਾ ਵੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰ ਤੀਰਥ ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਪਾਵਨ ਧਰਤੀ ਉੱਤੇ ਦਮਦਮੀ ਟਕਸਾਲ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਮੁਖੀ ਔਰ ਤਖ਼ਤ ਸ੍ਰੀ ਦਮਦਮਾ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਜਥੇਦਾਰ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਅਮਰ ਸ਼ਹੀਦ ਧੰਨ ਧੰਨ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਅਸਥਾਨ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸ਼ਹੀਦਗੰਜ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਪਿਛਲੇ ਲੰਮੇ ਅਰਸੇ ਤੋਂ ਜੁਗੋ ਜੁਗ ਅਟਲ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿਖੇ ਜੁੜ ਕਰਕੇ 10 ਮਾਰਚ ਦਿਨ ਬੁੱਧਵਾਰ ਤੋਂ ਦਮਦਮੀ ਟਕਸਾਲ ਵੱਲੋਂ ਆਰੰਭ ਕੀਤੇ ਗਏ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ 400 ਸਾਲਾ ਅਵਤਾਰ ਗੁਰਪੁਰਬ ਦੀ ਸ਼ਤਾਬਦੀ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਸ਼ੁੱਧ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਾਠ ਬੋਧ ਸਮਾਗਮ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਅੱਜ ਸੰਪੂਰਨਤਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਲੰਮਾ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ। ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਗਿਆਨੀ ਜੀਵਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਦਰਸਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਸ਼ੁੱਧਤਾ ਦਾ ਮਹਾਨ ਮਹੱਤਵ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ 1700 ਈਸਵੀ ਵਿੱਚ ਚੇਤ ਬਦੀ 1 ਨੂੰ ਤਖ਼ਤ ਸ੍ਰੀ ਕੇਸਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਤੋਂ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸੁਚੇਤ ਵੀ ਕੀਤਾ ਸੀ ਔਰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਸ਼ੁੱਧ ਉਚਾਰਨ ਕਰਨ ਦਾ ਵੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਗਿਆਨ ਕਰਵਾਇਆ ਤਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ, ਮਹਾਰਾਜ ਆਪ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਸ਼ੁੱਧ ਉਚਾਰਨ ਕਰਨ ਦੀ ਦਾਤ ਆਪਣੇ ਖਾਲਸੇ ਨੂੰ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਬਚਨ ਦੇਣ ਤੋਂ ਉਪਰੰਤ 1762 ਬਿਕਰਮੀ 1705 ਈਸਵੀ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 1763 ਬਿਕਰਮੀ ਸੰਮਤ 1706 ਈਸਵੀ 23 ਸਾਵਣ ਤੱਕ ਸ੍ਰੀ ਦਮਦਮਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਬੋ ਕੀ ਤਲਵੰਡੀ ਵਿਖੇ ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਪਾਵਨ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਸ਼ੁੱਧ ਪਾਠ ਦੇ ਸ਼ੁੱਧ ਬੋਧ ਔਰ ਸ਼ੁੱਧ ਅਰਥਾਂ ਦਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਆਪ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਔਰ 48 ਸਿੰਘਾਂ ਉੱਤੇ ਮਹਾਨ ਰਹਿਮਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਔਰ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਧੰਨ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਦਮਦਮੀ ਟਕਸਾਲ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਮੁਖੀ ਹੋਣ ਦੀ ਮਹਾਨ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਈ ਔਰ ਇਸ ਸੰਸਥਾ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਆਪ ਰੱਖਣਾ ਕੀਤੀ। ਉਸ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਦਮਦਮੀ ਟਕਸਾਲ ਵੱਲੋਂ ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਰ ਸਮੇਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਸ਼ੁੱਧ ਉਚਾਰਨ ਔਰ ਸ਼ੁੱਧ ਅਰਥਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਪ੍ਰਸਾਰ, ਗੁਰਧਾਮਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਔਰ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਨਿਰੰਤਰ ਜਾਰੀ ਹਨ। ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਗੁਰ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਬਚਨ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਸਿੱਖੋ ਸੁਣੋ ਸੀਖ ਇਹ ਮੇਰੀ, ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹੋ ਸਿੱਧ ਗੁਰ ਕੇਰੀ, ਪੜ੍ਹੈ ਮਹਾਤਮ ਲਹਿ ਵਿਸਾਲਾ, ਹਲਤ ਪਲਤ ਮੈਂ ਹੋਏ ਨਿਹਾਲਾ। ਕਿ ਐ ਸਿੱਖੋ, ਜਦੋਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਉਚਾਰਨ ਕਰਨਾ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਸ਼ੁੱਧ ਉਚਾਰਨ ਕਰਨਾ ਔਰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਉਚਾਰਨ ਬਿਨਾਂ ਸੰਥਿਆ ਕੀਤੀ ਤੋਂ ਕਦੇ ਸ਼ੁੱਧ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਜੇਕਰ ਮਨੁੱਖ ਕਹੇ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਗੁਟਕਾ ਲੈ ਕੇ 5 ਗ੍ਰੰਥੀ 22 ਵਾਰਾਂ ਭਗਤ ਬਾਣੀ ਜਾਂ ਸੈਂਚੀਆਂ ਭਾਗ ਲੈ ਕੇ ਆਪ ਹੀ ਪਾਠ ਕਰਕੇ ਸ਼ੁੱਧ ਉਚਾਰਨ ਕਰ ਲਵਾਂਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਲਗਭਗ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ 300 ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ ਇਸ ਪਾਠ ਬੋਧ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲਿਆ ਔਰ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਵਿਦਵਾਨ ਸਿੰਘ ਵੀ ਇਸ ਪਾਠ ਬੋਧ ਸਮਾਗਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਸ਼ੁੱਧ ਉਚਾਰਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਦੇ ਰਹੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਇਆ
सत्कार जो ग्ञानी परविंदरपाल सिंह जी बुट्टर जो दमदमी टकसाल के महान विद्वान हैं, इस तरह साडे बहुत ही सत्कारयोग संत बाबा सुरजीत सिंह जी महरों वाले ज्ञानी त्रिलोचन सिंह जी, इन्हां दे नाल सारे सिंघां ने हर गुरबाणी दे अर्थ बोध और गुरबाणी दे शुद्ध उचारण दियां जिहड़ियां सूखम गहराइयां हन उन्हां उत्ते बड़ा खुल के आप जी नूं विस्थार पूर्वक तुहाडा ध्यान भी दवाया ते चानना भी पाया। विद्वानों का बड़ा सुंदर कथन है, शुद्ध पाठ ते अर्थ शुद्ध, अर्थ गुरबाणी दे ताई शुद्ध प्राप्त होणगे जे गुरबाणी का शुद्ध पाठ करना आएगा। शुद्ध अर्थ शुद्ध बोध, शुद्ध बोध विज्ञान शुद्ध, बोध सुबोध अबोध, बोध अबोध सुबोध। कहिंदे सब तो पहला समर्थ कोश दे करता जी लिखते हैं कि सब तो पहला गुरबाणी का शुद्ध उचारण करना आना चाहिए, फिर गुरबाणी के शुद्ध अर्थां का ज्ञान होना चाहिए। अज के समय में गुरबाणी के अनर्थ वड्डी पद्धर ते किते जा रहे हैं, गुरबाणी का उचारण भी बिगाड़िया जा रहा, कोलों लगा मात्रा बिंदियां का बहुत वड्डा उचारण करके गुरबाणी के उचारण में बहुत फर्क पाया जा रहा, तो उहदे नाल नाल अर्थां दे विच भी बहुत वड्डी तब्दीली कीती जा रही है। इस ख्याल नूं मुख रखदिआं दमदमी टकसाल वल्लों पिछले 10 सालां तों श्रोमणी दमदमी सटीक लिखण दी सेवा चल रही है। 1000 अंग तक श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी दा श्रोमणी दमदमी सटीक हुण तक छप के तैयार हो गया। पहली पोथी महापुरख संत बाबा करतार सिंह जी खालसा भिंडरांवाले अपने शरीर दे हुंदिआं छपा के गए, तो अगली सेवा हुण जारी है तां कि शुद्ध अर्थां नूं लिखती रूप दे विच संगतां तक पहुँचाया जाए, क्योंकि सारिया संगतां टकसाल विच आ के गुरबाणी का शुद्ध उचारण अते अर्थ नहीं पढ़ सकते, इसलिए सटीक दी वड्डी सेवा निरंतर जारी है और अगले हिस्से भी जल्दी तैयार किए जा रहे हैं। सो सत संगत जी, शुद्ध पाठ का और शुद्ध अर्थां का बोध हर माई भाई नूं होना लाजमी है। जदों तुहाडा शुद्ध पाठ ते शुद्ध अर्थ सही हो गए, फिर करता जी कहिंदे है शुद्ध बोध विज्ञान ते, कहिंदे शुद्ध पाठ नाल शुद्ध अर्थां दे नाल जिहड़ा तुहाडा हिरदा है ना, विज्ञान दे बहुत अर्थ हन, विज्ञान का विशेष अर्थ भी है, विज्ञान का वह भी अर्थ है जिथे ज्ञान जाके साडा कत्तर हुंदा है, जिसनों हिरदा कहा जाता है, बुद्धि कहा जाता है। इस करके कहिंदे फिर तुहाडा हिरदा शुद्ध निर्मल होएगा और बोध अबोध सुबोध, जिहड़ा अबोध अज्ञानी भी है ना वह भी ज्ञानवान हो जाता है, और गुरबाणी का जिथे शुद्ध उचारण आ गया शुद्ध अर्थ आ गए। दसम पिता जी ने जदों अर्थां की संपूर्णता की सी तख्त श्री दमदमा साहेब, उदों 48 दे 48 सिंघां नूं ब्रह्म ज्ञान की दात प्राप्त हो चुकी सी, और श्रेष्ठ बोध वह ज्ञान जिसनों ब्रह्म ज्ञान कहा जाता है वह भी सिख नूं प्राप्त हो जाता है। एडा वड्डा फल है गुरबाणी के शुद्ध पाठ का ते शुद्ध अर्थां का, वो तुसी भागां वाले जी हो। सतगुरु
भी संगतां नूं संथिया तुसीं करवाउणी है शहर विच भी और जिथों जिथों तुसीं आके संथिया प्राप्त कीती अगे तो अगे बच्चियां नूं गुरबाणी का शुद्ध उच्चारण करना सिखाइए ता कि जे संगतां सुचेत होणगियां तां कल नूं साडे पाठी भी कथावाचक भी विद्वान भी गुरबाणी का उच्चारण करन लग्या सौ वेरी सोचणगे कि कोई गलती ना कर जाइए संगत ने उस वक्त साडे उत्ते ध्यान केंद्र कर देना इसलिए संगत का सुचेत होना बहुत जरूरी है। ये मेरी बेनती अगे तो अगे प्रचलित आपां गुरबाणी के शुद्ध पाठ बोध का प्रवाह जारी रखना है। सो दमदमी टकसाल वालों जिथे मैं पंथ की महान संस्था श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी का दिल दियां गहराइयां विच्चों बहुत बहुत धन्यवाद करना कि सानू श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी ने बहुत वड्डा सहयोग दे के इस पाठ बोध समागम कराउण दे विच अपना हिस्सा पाया। इसलिए मैं श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी का समुचे रूप दे विच रोम रोम करके बहुत बहुत धन्यवाद करना। सरदार हरजिंदर सिंह जी धामी मुख सकत्तर, सरदार भगवंत सिंह जी सियालका जनरल सकत्तर, इस तरह भाई साहब भाई रजिंदर सिंह जी मेहता, भाई साहब भाई अमरजीत सिंह जी चावला, महापुरखों के सपुत्र भाई साहब भाई मनजीत सिंह जी, धन बाबा दीप सिंह साहिब जी दे सारा ही स्टाफ, ग्रंथी साहबान, सेवादार साहबान, लांगरी सिंह और दोनों मैनेजर साहबान, वड्डे भी और छोटे भी, जिन्होंने बहुत वड्डा साडा सहयोग दिता रहायश का प्रबंध का, मैं इन्हों का भी दिल दियां गहराइयां विच्चों बहुत बहुत धन्यवाद करदा। और जिन्हां सिंघां ने पाठ बोध समागम की सेवा की है, सत्कारयोग ज्ञानी परविंदरपाल सिंह जी बुट्टर, सत्कारयोग संत बाबा सुरजीत सिंह जी महरों, सत्कारयोग ज्ञानी त्रिलोचन सिंह जी, ज्ञानी बलविंदर सिंह जी, ज्ञानी गुरलाल सिंह जी, जथेदार भाई सुखदेव सिंह जी, ज्ञानी साहिब सिंह जी, सत्कारयोग ज्ञानी दीवा सिंह जी, इन्हां सिंघां का बहुत वड्डा वडमुला योगदान है, मैं इन्हां का भी बहुत बहुत धन्यवाद करना। इस तरह शहर विच्चों सरदार अमरबीर सिंह जी ढोट, डॉक्टर अवतार सिंह जी बुट्टर, भाई हर्षदीप सिंह जी, इन्हां का भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना। अज के समागम विच पंथ दियां बहुत सत्कारत हस्तियां संत महापुरख हाजरी भरते गए आते भर रहे है, उत्थे मैं सारे महापुरखों का जिथे बहुत बहुत धन्यवाद करना। उत्थे श्री अकाल तख्त साहब जी के जथेदार सन्मानयोग सिंह साहिब ज्ञानी हरप्रीत सिंह जी, सिंह साहिब ज्ञानी रघुवीर सिंह जी जथेदार तख्त श्री केसगढ़ साहिब, और सचखंड श्री हरिमंदर साहब जी के मुख हेड ग्रंथी सन्मानयोग सिंह साहिब ज्ञानी जगतार सिंह जी, सिंह साहिब ज्ञानी अमरजीत सिंह जी, सिंह साहिब ज्ञानी गुरविंदर सिंह जी, और हुणे हुणे सत्कारयोग सिंह साहिब भाई साहब भाई जसवीर सिंह जी खालसा, सबका जथेदार श्री अकाल तख्त साहब, वह भी अचेचे तौर पर पहुँचे है, मैं सारिया का ही बहुत बहुत धन्यवाद करदा। समा बहुत हो चुका है क्योंकि गुरु के महला अस्थान पर जाके अज तो दमदमी टकसाल वालों लंगर की सेवा शुरू की जा रही है, जो 2 मई तक निरंतर लंगर की सेवा जारी रहेगी, इस करके उत्थे भी जाके हाजरी भरनी है। तो हुण सिंह साहब भाई साहब भाई हरप्रीत सिंह जी के संबोधन तो बाद फिर अरदास की जानी है, तो सारिया नूं सर्टिफिकेट बाद दे विच भाई साहब भाई सुखदेव सिंह जी ज्ञानी साहब सिंह जी देण दी कृपालता करनगे। लंगर भी तैयार है, कड़ाह प्रसादी देग लैण तो उपरंत संगतां ने लंगर छक के जाना, सारे मीडिया का भी और सारे चैनलों का भी। दमदमी टकसाल का जो चैनल है इस उत्ते 1 लाख तो उत्ते सारी दुनिया में बैठे सिखा ने ऑनलाइन पाठ बोध दे विच अपना हिस्सा लिया, बहुत वड्डी है, दूर दूर तक इस पाठ बोध का रिले किया गया। सो मैं दुनिया भर में जिन्हों संगतों ने इस पाठ बोध नाल जुड़ के शुद्ध श्री गुरु ग्रंथ साहब जी की संथ्या प्राप्त की है, मैं उन्होंने सारिया भी आप संगतान भी बहुत बहुत बधाई दिना, सारिया का बहुत बहुत धन्यवाद करना। तुहाडी सेवा विच रहियां भुल्लां चुकां होईयां हुण ताईयां दी गुरु की संगत ने सारे सेवादारा ने खिमा करनिया, भुल्लां चुकां खिमा करनिया। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतह।
आप जी बड़े प्रेम दे नाल नवनवी टकसाल दे मुखी श्री मान संत ज्ञानी हरनाम सिंह जी खालसा पिंडरां वाले जिन्हां के आप संगतां नूं बड़े ही वडमुले विचारां द्वारा गुरमत द्वारा निहाल कीता है और जो बाबा जी वल्लों धन गुरु ग्रंथ साहिब दे टीके दी छपाई करवाई जा रही है मध तक गुरु ग्रंथ साहिब महाराज के संपूर्ण अर्थ दमदमी टकसाल की श्रोमणी दमदमी स्टीक